सिरोही जिले के प्रभारी मंत्री महेंद्र चौधरी सरकार के 4 साल पूरे होने पर राजस्थान सरकार के बेहतरीन कार्यों को बता रहे थे। उसी समय उनके पास ही कुर्सी पर बैठे स्थानीय विधायक और मुख्यमंत्री के सलाहकार संयम लोढ़ा खर्राटे लेने लगे। पहले लोढ़ा उम्मीदें से बैठे रहे, लेकिन जब उन्हें तेज नींद ने जकड़ लिया तो वे कुर्सी पर ही आराम से सर पीछे करके लेट गए। थोड़ी देर में उनके खर्राटे बजने लगे। यह मामला शनिवार का है। इधर इस घटनाक्रम पर संयम लोढ़ा ने कहा, हाँ सही है, मुझे झपकी आ गई थी। पिछले 3 दिन से लगातार सुबह जल्दी कार्यक्रम थे तो सुबह 5 बजे नहा के घर से 6-7 बजे निकल जाता था। कार्यक्रम में अत्यधिक व्यस्तता के कारण हो जाता है ऐसा। झपकी का आनंद ले लिया। प्रभारी मंत्री चौधरी इस पर चुटकी लेने से नहीं चूके। उन्होंने कहा कि आप सदन में भी सोते रहते हैं, वहां भी मुझे ही आपको उठाना पड़ता है। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको आपके इलाके और प्रदेश की खबरें सबसे पहले मिलें।